हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि टेक्नो स्पार्क 10 प्रो फ़ोन में आप लोग स्पीकर प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक टेक्नो स्पार्क 10 प्रो फ़ोन है और इस फ़ोन में जो आपको स्पीकर प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, स्पीकर से जो है कोई भी आवाज़ अगर नहीं आ रहा है गाइस, आपके फ़ोन में कॉल आ रहा है, फिर भी आपके फ़ोन में जो रिंगटोन नहीं बज रहा है, या मूवीज़ वगैरह आप लोग देख रहे हो उसमें भी साउंड नहीं आ रहा है, या नोटिफिकेशन आने से भी आपके फ़ोन में कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, स्पीकर से आपके कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में जो है स्पीकर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो गाइस। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्पीकर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो इस साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डू नॉट डिस्टर्ब का। अगर आपके फ़ोन में ये डू नॉट डिस्टर्ब मोड ऑन रहेगा तब भी आपके स्पीकर से जो है कॉल और नोटिफिकेशन का साउंड नहीं आएगा। तो इस ऑप्शन को आपको यहाँ पर से बंद कर देना है। बंद करने के बाद यहाँ पर जितने भी वॉल्यूम्स है, जैसे कि मीडिया, अलार्म, रिंगटोन्स या नोटिफिकेशन, इन सबको जो आपको फुल करके रखना है। अगर आप लोग फुल करके नहीं रखोगे तो आपका साउंड नहीं आएगा, तो सबको फुल करके रखिए। उसके बाद रिंगटोन पे क्लिक करके यहाँ पर से कोई भी रिंगटोन आप करके जो है रिंगटोन को सेट कर लीजिए। अगर आप लोग रिंगटोन को सेट नहीं करोगे तो आपके फ़ोन में रिंगटोन नहीं बजेगा। उसके बाद चेक कर लीजिए, अगर आपका फ़ोन साइलेंट में है, यहाँ पर से साइलेंट में रहने से भी आपके फ़ोन में स्पीकर नहीं बजेगा। तो इसको आप लोग जो है हमेशा साइलेंट पे मत रखिए। यहाँ पर से आप लोग जो है अगर इस बेल पे रखोगे तो आपका जो फ़ोन है स्पीकर से आवाज़ आने लग जाएंगे। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने टेक्नो स्पार्क 10 प्रो फ़ोन में स्पीकर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।